3, 2, 1 सो गाइस आज का गेम है आपको ए से लेके जेड तक लड़की के नेम बताने हैं और बताने पर मिलेगा आपको अनलिमिटेड चिकन बर्गर विद कैंपस सिटी कोला। तो जेड आपको बताना है ए से लड़की का नेम। बिल्कुल सही, उठा लो। बस एक चीज या कोला या फिर बर्गर बताओ। आज बी से किसी लड़की का नेम बताओ। बिल्कुल सही, उठा लो। बुशरा बोला है। आ जाओ आपको सी से बताना है किसी लड़की का नेम। तो पीछे जाओ। आ जाओ सलीम भाई। दिशा। सी से बताना है। दिशा पीछे जाओ। समीर आपको बताना है सी से। एक ही बताया था, कोई बात नहीं, उठा लीजिए।